नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनोज कुमार गुप्ता। आप देख रहे हैं दिनेश चैनल को। तो सोचा कि पंचर आज लगवा रहा हूं, उसकी वीडियो बना दूं। कभी आप फंस जाओ और पंचर किट साथ में हो तो कैसे बनाओगे, पंचर कैसे लगाओगे। तो फोम होना चाहिए, साबुन होना चाहिए, पानी होना चाहिए। ट्यूबलेस टायर में तो ऐसे ही देख पाओगे। गौर से देखिए, कहीं बुलबुले तो नहीं निकल रहे हैं। है कहीं? तो देखो दोस्तों, ये हवा निकलते हुए पंचर ठीक खुला है। पहले वाला यहाँ से हवा निकलती थी और ये हल्की हल्की धीमे निकल के कम हो जाती थी हवा, और एक ही टायर में ये हो रहा। तो मैं तो पंचर है। तो ऐसे पहचानते हैं। आप पूरा प्रोसेस देखेंगे कैसे लगाते हैं ट्यूबलेस टायर में। कार की कंडीशन और पंचर, सॉल्यूशन लगाना पड़ता ना, ऐसे निकाल के आ गया। फिर इसको बस सॉल्यूशन लगाओ। हाँ, तो इसके ऊपर अब ये लगाएंगे। जो हैंड ब्रेक लगाऊं क्या? कम ऑन। हाँ, गया। और एक बार में ही निकालना होता है। अब पंचर चेक करेंगे कि लगा या नहीं। अब कोई एयर नहीं पास हो रही, तो पंचर लग गया है। एक्स्ट्रा पार्ट को काट दिया जाएगा। क्या बुलबुले से छूट रहे हैं वो ऐसे ही है, मतलब निकल रहे हैं। अब तो नहीं। अब पानी ऊपर से आ दियो। नहीं है ना, वो तो ऐसी थे, झाग बंद होता है ना, वो होती है। तो ये कैंची से काटने लगा आजकल। ब्लेड ना है, ब्लेड से काट दे, परफेक्ट कट जाएगा। तो ऐसे पंचर रिपेयर होता है। तो आप वीडियो शेयर करो, कभी ना कभी किसी काम तो आएगी। मुझे लगा आपके काम आएगी, इसलिए मैंने बना दिया। आपको लगता है किसी और काम आएगी तो आप भी शेयर करो। और क्या कभी आपने खुद पंचर लगाया है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। कभी ऐसी कोई कंडीशन आई हो तो देखते हैं, स्टोरी शेयर करो। ठीक है, हो गया है। वो पानी एक बार डालेगा, देखेगा। बिल्कुल सही, ओके। अब हवा तो नहीं लगी, 35 है ना हवा? ठीक है, और तो कोई नहीं था। ठीक है भाई, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।